अस्सलाम वालेकुम दोस्त, क्या हाल है। मोबाइल फिक्स लैब्स में हूँ, मोहम्मद इमरान। अच्छा, आज हमारे पास एक मसला है। नया मॉडल ही मार्केट में काफ़ी ज़्यादा चल रहा है और हमारे दोस्त टेक्नीशियनों से ये हो नहीं रहा, भाइयों से। तो मैंने सोचा इस पर चलो वीडियो बना देता हूँ ताकि उनसे ये आसानी से हल हो जाए। अच्छा, इसमें मसला ये है कि करीब आवाज़ ज़रा मैं चेक करता हूँ। इसका जब साउंड प्ले करते हैं ना, इसका पैनल चेंज हुआ है। तो पैनल चेंज होने के बाद इसमें मसला आया है कि इसके साउंड में चर्चा ज़्यादा है। मैं आपको सुनाता हूँ, ये देखें। और जिस दोस्त का या जिस दुकानदार का, उसने इसका रिंगर वगैरह और स्टिक वगैरह सब कुछ चेक कर लिया, चेंज किया है, सारे वोल्टेज चेक किए, सब कुछ बन रहा है, बट ये प्रॉब्लम उससे हल नहीं हो रही। वो इधर हमारे लैब में लेके आए। आइए हम अब इसका मैंने फॉल्ट तो ढूंढ लिया है। मैं जस्ट आपको चेक कराता हूँ कि ये फॉल्ट बनता किधर से है। इसकी लाइनें तो काफ़ी ज़्यादा, जस्ट ये ज़्यादा मसला एक लाइन से बनता है। और इसमें आज मैं बोलने की तरफ आपको लेके चलता हूँ। इसमें पावर आईसी लगा MT6358W। अच्छा, इसमें हमने ये किसी भी मीडिया के पावर आईसी हो, उसमें दो पावर ज़्यादा चल रही है, 6357, 6358। अगर आप इनका पैनल चेंज करते हैं जिनमें ये आईसी लगा होता है, तो अगर ये मसला आपके साथ आ जाता है तो आपने इस पावर आईसी को ओपन करना है। और इसमें ऑडियो रेफरेंस की लाइन होती है। लाइनें तो बहुत ज़्यादा हैं इसकी, बहुत ज़्यादा दूसरी लाइनों से मसला आ सकता है, बट मैं इसका ज़्यादातर जो मसला पैनल चेंज की वजह से आपको आ रहा है, तो वो मसला ज़्यादा ऑडियो रेफरेंस की लाइन की वजह से आता है। तो असल में ना हमारा पावर आईसी जो 2.8 वोल्ट आउटपुट करता है साउंड पीए को जो है, तो साउंड पीए को ये वोल्टेज मुकम्मल जाते हैं जब हम इसका दरम्यान में एक रजिस्टर लगी होती है। तो ये रजिस्टर के एक साइड जो है हमारे पीसीबी कनेक्टर से होकर नीचे सब कनेक्टर पे सब पीसीबी पे भी आती है। तो जब हमें ये कनेक्टर लगाए तो हमारी ये लाइन जो होती है ना, इसका लॉजिक ऑलरेडी हाई होता है। जैसे ही हम ये अपना पैनल वगैरह कनेक्ट करते हैं तो ये लॉजिक लो हो जाता है और हमारे जो 2.8 वोल्टेज होते हैं मैक्सिमम होते हैं, वो हमारे डायरेक्ट साउंड पीए को चले जाते हैं, जिससे हमारा पीए काम करता है। अभी इसमें मसला ये आ रहा है कि इसकी आवाज़ में चर्चा है, यानी या तो इसकी वोल्टेज फ्रिक्वेंसी जो है ना वो डिस्टर्ब हो रही है। तो प्रॉब्लम इसका मैंने फाइंड आउट करके रखा है, तो मैं चेक कराता हूँ। अभी मैं इसका ये जो रजिस्टर होती है, इसमें मेरे पास ये मॉडल तो नहीं था इसका, ना स्कीमेटिक था, और स्कीमेटिक तो है बट इसका बिटमैप नहीं है। अभी मैंने ये हॉट 11 प्ले खोला इसमें से, पर आईसी इसमें ये लगा है। अभी इसकी H5 पिन जो है, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके चेक कराता हूँ। H5 पिन जो है ये ऑडियो रेफरेंस की है। अभी मैंने यहाँ पे टिक किया है तो ये मुझे लेके गई इधर इस रजिस्टर की तरफ। ये रजिस्टर लगा, इसकी एक साइड जो वो हमारे कनेक्टर पे जा रही है, मैं अभी आपको चेक करा देता हूँ, और दूसरी साइड हमारी साउंड पीए को जा रही है, हमारा पीए लगा होता है। ये देखें, इसकी दूसरी लाइन जो हमारी कनेक्टर पे जा रही है। तो अभी जब हम कनेक्टर उतारे लगाएं, इसमें लॉजिक लो लॉजिक हाई का फार्मूला चलता है। तो जब हम कनेक्टर उतारते हैं तो लॉजिक हाई हो जाता है, और जब लगाते हैं तो लॉजिक लो होना चाहिए। पर हम पैनल को लगा रहे हैं, उतार रहे हैं, इसमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ना लॉजिक ये हाई का हाई रह रहा है, लो नहीं हो रहा। तो इसका जो ओरिजिनल पैनल होता है, जेन्युइन पैनल होता है, उसमें ये मसला नहीं आता, क्योंकि उसमें वो लाइनें होती हैं। और जो हम कॉपी पैनल लगाते हैं TFT वगैरह, उनमें ये मसला आ जाता है, वो लाइनें नहीं मिलती इसको। तो अभी जस्ट मैं आपको रीडिंग चेक कराता हूँ मल्टीमीटर की। क्या अभी मैंने ये, चलो मैं पहले आपको डिस्कनेक्ट करके चेक कराता हूँ कि इस पर कितनी GR आ रही है, और फिर कनेक्ट करके चेक कराऊंगा कि इस लाइन पे कितनी GR आ रही है। ऑडियो रेफरेंस की लाइन है और रजिस्टर्स तो मैं चेक कराता हूँ आपको। ये मैंने रेड टॉप ग्राउंड कर लिया। अभी जस्ट आपने मल्टीमीटर की तरफ देख कैमरा, ये देखें 838 वैल्यू आ रही है, इसकी GR आ रही है। अभी मैं ये टच कर रहा हूँ, इसको लॉजिक लो होना चाहिए। अभी ये लॉजिक हाई है, अभी पैनल कनेक्ट कर रहा हूँ, इसको ये लॉजिक लो होना चाहिए, बट ये फिर भी उसी कंडीशन में है। अभी मैं दोबारा चेक कर रहा हूँ, ये वही रीडिंग आ रही है, यानी 800 समथिंग आ रही है, 883 आ रही है, यानी ये लॉजिक लो नहीं हो रहा। अभी जस्ट इसको मैं लॉजिक लो करूँगा, यानी इसको मैं जस्ट ग्राउंड के साथ टच करूँगा, ये लॉजिक लो हो जाएगा। यानी इसका जो हमने चेंज किया पैनल की वजह से मसला आया है। तो अभी मैं इसको इस रजिस्टर को ग्राउंड करके कंटिन्यू करता हूँ, और फिर मैं आपको चेक कराता हूँ ये
अच्छा, ये मैंने जंपर कर दिया। अच्छा, अभी चेक करता हूँ। यानी मैंने जस्ट इसका ये वाली पिन है, इसको मैंने ग्राउंड के साथ टच किया, इसको लॉजिक लो कर दिया, क्योंकि ये लॉजिक लो नहीं था हो रहा है। इसको मैंने ग्राउंड के साथ टच कर दिया। मुझे चेक करता हूँ अभी लॉजिक लो हुआ कि नहीं हुआ मेरा। देखिए ये कनेक्टर अभी उसी रजिस्टर पे अभी चेक कराता हूँ। ये देखिए 0 हो गया। अभी हमारा 2.8 वोल्ट आता है ये की तरफ, ये मुकम्मल जाएगा, फ्रिक्वेंसी को डिस्टर्बेंस नहीं करेगा। तो मुझे उम्मीद है हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। ये मसला ज़्यादातर पैनल चेंज करने की वजह से आता है, और दुकानदार भाई हमारे कोई रिंगर चेंज करता है, कुछ चेंज करता है, पर ये प्रॉब्लम से हल नहीं होता। तो मैंने चलो भाइयों के लिए कुछ हेल्प हो जाएगी इस वीडियो से। अभी इसको डीप में मैं तो आपको नहीं समझा सकता, जस्ट आपको एक ट्रिक दी है, इससे ये हल हो जाता है। इस लाइन से मसला आता है और आप इसको लॉजिक लो करके ओके कर सकते हैं। दोबारा से मैंने मोबाइल ऑन किया। अभी इसकी साउंड में जाता हूँ मैं, करीब से ज़रा चेक कराना, इसकी साउंड को भी रिकॉर्ड करना। मैं दिखाता हूँ आपको साउंड वाइब्रेशन पे क्या। ये देखें, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मसला हल हो गया। अभी इसका कोई चरचर वगैरह नहीं है इसमें, साउंड में बिल्कुल ओके दे रहा है। तो अच्छा, मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।